करना था दैट पॉजिटिव वाइब्स करना है एंड आई थिंक रियलिज्म हाइपर रियलिज्म इज़ व्हाट आई हैव ट्राइड टू अचीव एंड ब्रास स्कल्पचर बेसिकली ब्रास मीन्स द हाइएस्ट कैडर एंड द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मेटल एंड इम्प्रेशन इज मीन्स समथिंग विच लीव्स अ मार्क ऑन यू सो दैट्स व्हाट आई हैव ट्राइड के मेरी पेंटिंग एक इम्पैक्ट छोड़े बिकॉज देयर इज़ वन एलिमेंट इन ईच पेंटिंग जो मैंने एम्फसाइज किया है एंड या दैट्स व्हाट आई हैव ट्राइड So, of course, I've seen these carefully now that I've been through the whole show. And as a sculptor who also works in brass and bronze and metal and everything, these hold a special place in my heart because I can see the three-dimensionality of it. I can see the shadows that you actually feel that they look heavy. So what she's done is she's done an amazing task of she's shown the heavy metal along with the lightness of the flowers, which are sometimes floating in some of them, which have got these lightness in terms of their shadows and the way they're falling and all that. So there's a wonderful juxtaposition of this heavy brass, which is very divine and strong, as against the petals, which are nice and spiritual and flowery. Right. What do you want to say about her thought process to making this and the inspiration she said? See, an artist's thought process is of their own. It is unquestionable. It is what came to her mind and what she wanted to put out on canvas. Wo completely unka khud ka hi hai. And it's come out beautifully. So there's nothing wrong in it. What she thought, perhaps in the next show, she might change her entire vision. She might change the entire concept. Tabhi unke man mein kya chal raha hai? It always changes. An artist is never the same throughout. It always goes through a roller coaster ride of feelings and all that. Aur wo ap canvas mein dikhta hai, apne works mein dikhta hai. So up to now, the idea which she's portrayed is wonderful. I'm waiting to see what else she can do. Ma'am, we want to know about your journey from when you started and journey is only 2 years back. I started with 100 professional artist. Before that, I was working in a corporate with 8 years of experience and with my MBA degree and my master's in labor law and labor welfare. But then I was always inclined towards art and also with the right direction, with the right mentor that I have. Created with lot of art projects, so I'm 100% into art. So ye journey of developing these pieces requires lot of patience and obviously like why how I created is just I've kept the platform very clear and I think it's a God gift because I haven't learned it. So I think I just keep the platform simple and clear. And okay, sir, aaj ka jo art hai is baare mein kya kehna chahenge sir? Aapne puri tarah se humne dekha ki observe kar rahe the aap. Main bahut observe kar raha tha, mujhe itna acha laga inke haath mein jo jadoo hai wo dikh raha hai aur itna ke main aapko kya bataun, main kuch bol nahi sakta, main apni bhasha mein bolta hu inko define karne ke liye, inki tareef mein karta hu. यही मैं कह सकता हूँ बस. और ऑल द बेस्ट आपको कि आपने इतना अच्छा ये एग्जीबिशन किया है और ये एग्जीबिशन बहुत सक्सेसफुल होगा, मेरी दुआएं हैं. और बस ऑल द बेस्ट एंड माय ब्लेसिंग्स. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू ऑल ऑफ यू. थैंक यू सो मच. सर क्या कहना चाहेंगे इस आर्ट के बारे में? आप खुद एक आर्टिस्ट हैं और जी मैं सदियों के बाद ऐसे एग्जीबिशन में आया कि जहाँ मेरे को आर्ट समझ में आती है. नॉर्मली जाता हूँ वहाँ पे मॉडर्न आर्ट होती है, मेरे को समझ में नहीं आता. मुझे चेहरे पे एक इंटेलिजेंट लुक रख के कुछ बातें करनी पड़ती है. लेकिन यहाँ पे बहुत साल के बाद मैंने देखा कि हर एक पेंटिंग मेरे समझ में आई. एंड आई थिंक कॉम्प्लीमेंट्स टू लीना फॉर दैट, डूइंग सम ब्रिलियंट वर्क. और उसमें एक खासियत मैंने देखी इनके पेंटिंग्स में कि उनके हर एक पेंटिंग में एक एलिमेंट ऐसे होता है जो 3D होता है, विच इज़ वेरी नाइस. कि नॉर्मली लोगों को ऐसा लगता है कि हम पूरा पेंटिंग अगर 3D करें तो अच्छा रहेगा, बट जस्ट दैट वन एलिमेंट इन 3D आई थिंक मेक्स ग्रेट डिफरेंस टू अ पेंटिंग. एंड आई विश यू ऑल द वेरी बेस्ट. आई होप यू कीप डूइंग मोर एंड मोर पेंटिंग लाइक दिस. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. हाँ डेफिनेटली. फर्स्ट ऑफ ऑल हाई, आई एम रेया खान फ्रॉम अरब दोहा कतर एंड नाइस टू मीट यू मिस रीना नायक एंड सी इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल आर्टिस्ट. मैंने इनके बारे में ये सुना है कि ये बहुत ट्रेंड आर्टिस्ट नहीं है, फिर भी इन्होंने इतनी अच्छी पेंटिंग बनाई है. और आप सभी लोग जानते हैं कि हर एक पेंटिंग में एक खुदा दिखता है और उसकी सच्चाई झलकती है. तो इनकी पेंटिंग में जो है वो इनकी सच्चाई और इनकी कला झलक रही है. और माशाल्लाह ब्यूटीफुल तो है ही ये और इनका काम भी बहुत ही ब्यूटीफुल है. कंग्रेचुलेशन बस आगे. और पहली पेंटिंग है इनकी, पहली बार एग्जीबिशन है आई थिंक सो.
और मुझे बड़ा अच्छा लगता है अटेंड करना, बिकॉज मैं काफ़ी ऐसे सिनेमा मतलब अरब में भी बहुत लोग हैं जो लेके आते हैं और उनका एग्जीबिशन लगाते हैं, और अरब में काफ़ी लोग क्रेजी भी हैं इस चीज़ के लिए, तो नेक्स्ट आपका लेवल वहाँ लेके जाइए. काफ़ी लोग हैं कि जो पेंटिंगें बहुत रखते हैं घर के अंदर और एंटिक चीज़ें बहुत रखते हैं हमारे यहाँ पे, तो वो कल्चर है हम लोग यहाँ का, तो हमारे यहाँ बहुत एग्जीबिशन होते हैं और हम चाहते हैं कि इनको और तरक्की मिले, खुदा इनको और ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की दे और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी ब्यूटीफुल तस्वीरें बनाए. शुक्रिया. इतने पीसफुल है वो, इनके सारे आर्ट में दिखाई देता है और उनका आर्ट जो बताता है कि वो लव स्प्रेड करना चाहते हैं. और आज का ये एग्जांपल है हमारे साथ यहाँ पे जोश फाउंडेशन के थ्रू प्रगति और साधना विद्यालय के बच्चे आए हुए हैं जो हियरिंग इम्पेयर्ड है, उनको आर्ट सिखाने के लिए उन्होंने प्रॉमिस किया है. तो उनकी जो क्वालिटीज़ है शायद हमारे सारे बच्चों तक पहुँचेगी, तो ये पीसफुल जो कंट्री है और कितना पीसफुल हो जाएगा. सो आई मीन hats off to her and she's just beautiful in her work. And we wish you all the best. Keep on doing such work. Thank you so much. Thank you.